अगर पिटबुल का सामना हो जाए एक ऐसे जानवर से जो बर्फ तोड़ के बाहर निकलता है, तो क्या पिटबुल इस समुद्री जायंट को हरा पाएगा? सबसे पहले पिटबुल सपोर्टर्स एक लाइक और सब्सक्राइब करो। देखो, पिटबुल के पास है 235 पीएसआई की बाइट फोर्स और नॉन स्टॉप एग्रेशन। ये किसी भी जानवर से भिड़ने की हिम्मत रखता है। लेकिन वॉलरस ये है एक समुद्री मॉन्स्टर जिसके पास है 1000 किलो का वेट और 3 फीट लंबी सींग, जो किसी भी ओपोनेंट को घायल करने के लिए काफी है। और जब ये पानी में हो तो पिटबुल इसे बिल्कुल भी नहीं हरा सकता। लेकिन अगर ये फाइट खुशकी पर हो तो कौन जीतेगा? कमेंट करो।